अगर ठीक नहीं होता तो चलाने में कैसा लगता था, ऐसा होना था। अभी मजा आ गया यार। हे व्हाट इज अप गाइस, जैसे कि आप लोगों को बताया था मैंने कुछ दिन पहले कि मेरे एंटॉक में कुछ साउंड का प्रॉब्लम हो रहा है। खैर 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 कर ऐसा करके मैं फिर से दिखा देता हूँ आप लोगों को। सो गाइस, अभी आप सुन सकते हैं। तो गाइस, इसका मैं एकदम टेम्पोररी सोल्यूशन निकाल लिया मैंने। मतलब परमानेंट सोल्यूशन नहीं है ये, लेकिन ये टेम्पोररी के लिए ठीक है। लेकिन ठीक है, मतलब अगर आज मैंने ठीक कर दिया तो 3-4 दिन बाद फिर से साउंड आएगा, लेकिन ठीक हो जाएगा। इसे करने के लिए कुछ भी नहीं करना पड़ेगा आप लोगों को। मतलब मुझे, आप लोगों का तो पता नहीं है आप लोगों के साथ ऐसा प्रॉब्लम सॉल्व होगा कि नहीं। आप लोगों को एंटॉक अगर ऐसा प्रॉब्लम कर रहा है, लेकिन मेरे में तो ये सॉल्व हो जाएगा। अभी मैंने पता किया तो ये जो किक का बॉक्स है ना, ये किक का जो बॉक्स है, इससे साउंड आ रहा है। ठीक है, तो इसे मैं क्या करूँगा, 1 सेकंड भी नहीं लगेगा, ठीक हो जाएगा साउंड। मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, आप देखते रहिए। ये मैंने स्टार्ट किया, ठीक है, उसके बाद साउंड सुनिए। अभी साउंड सुनिए, साउंड ऐसा हो रहा है ना। अभी मैं क्या करूँगा, इस किक को थोड़ा दबा दूँगा। ठीक है, दबा दिया, ऐसे करके दबा दिया, ऐसे करके दबा दिया। अभी सुनिए, साउंड सुनिए। अभी साउंड सुनिए। एकदम टेम्पोररी सोल्यूशन, परमानेंट नहीं है, लेकिन टेम्पोररी सोल्यूशन। इसे सर्विस सेंटर ले जाना पड़ेगा ही, इसको टाइट करना पड़ेगा। मतलब ये जो किक है ना, किक लूज़ हो गए हैं। अभी पता चला मुझे किक लूज़ हो गया है। जब मैं किक को ऐसे किक करता हूँ थोड़ा सा, तब ये ठीक हो जाता है। यही था टेम्पोररी सोल्यूशन। और परमानेंट सोल्यूशन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं सर्विस सेंटर जाऊँगा, उसके बाद कैसे क्या करेगा वो लोग देखेंगे। ठीक है, और अभी देखिए साउंड सुनिए। अभी साउंड सुनिए, तब का साउंड सुनिए। ठीक है, डिफरेंस देख लीजिए। अभी मैं दिखाता हूँ आपको डिफरेंस। अभी देख सकते हैं यहाँ पे मेरा अभी टोटल किलोमीटर कितना तक चला है, 3333 है ना, कमाल की बात। और गाइस अभी सुनिए, साउंड सुनिए। अभी साउंड सुनिए गाइस। तो मैंने आप लोगों को दिखा दिया मेरा टेम्पोररी सॉल्यूशन। मतलब थोड़े टाइम के लिए ही सही, साउंड तो ठीक हो गया। अगर ठीक नहीं होता तो चलाने में कैसा लगता था, ऐसा होना था। अभी मजा आ गया यार। तो आप लोगों को दिखा दिया। अभी तुम लोगों के पास भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो तुम लोग भी जाओ अपने एंटॉक के साथ, किक के साथ थोड़ा ऐसा करो, ठीक हो सकता है। ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और वीडियो को शेयर करना। ठीक है, ओके, बाय बाय।